हल्दी का ये पैक अगर आपने एक बार अपने फेस पर लगा लिया तो यकीन मानिए आपके चेहरे पे जितने भी पिगमेंटेशन है, दाग धब्बे हैं, सभी को एक ही बार में ये दूर कर देगा और आपका चेहरा इतना क्लीन और साफ हो जाएगा कि आपको विश्वास नहीं होगा। उसके लिए आपको क्या करना है, 1 चम्मच आपको हल्दी लेना है और इसको तवे पे डालकर रोस्ट कर लेना है अच्छे से। फिर इसमें आप किसी बाउल में आप 2 चम्मच रोस्ट हल्दी लीजिएगा, उसमें दही डालिएगा और यहाँ पे आपको आधा टमाटर का जूस ऐड करना है, यहाँ पे आप नींबू का भी ले सकते हैं। नहीं, इसको मिक्स करिएगा और मिक्स करके अपने चेहरे पर 20 मिनट के लिए लगाइएगा। ठंडे पानी से आप धो लीजिएगा, देखिएगा रिजल्ट।